बारिश का मौसम आ गया है और क्या तुम अभी भी प्लास्टिक बैग में मेरे शूज को कवर कर रहे हो? Then it's time to upgrade. चलो लेट मी टेक यू थ्रू अ फ्यू पेटेंटेड जुगाड़ जो बारिश में आपकी सर्वाइवल को इजी कर देंगे। सबसे पहला स्ट्रगल है गीले जूते। लेकिन एक जीनियस ने सोचा कि क्यों ना स्नीकर्स को भी छाता मिल जाए और इसीलिए बना दिया है वाटरप्रूफ शू कवर जो फ्लेक्सिबल है, फोल्डेबल है एंड आपके जूतों को एकदम ड्राई रखते हैं। नेक्स्ट इज बाइक अम्ब्रेला। क्या आप एक घर से 2 मिनट बाहर निकलते हैं और बारिश हो जाती है तो इसका इन्वेंशन आपके लिए ही हुआ है। ये स्कूटर के हैंडल से अटैच हो जाते हैं एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देते हैं। और अगर आपको बाइक राइड बहुत पसंद है लेकिन रेन में राइड करना मुश्किल है तो इसके लिए इन्वेंट हुआ है हेलमेट वाइपर। माइक्रो मोटर के साथ लगा एक मिनी वाइपर हेलमेट के वाइजर को एकदम क्लीन रखता है और ये भी पेटेंटेड है। तो अगर तुम्हारे पास भी कोई नया मॉनसून हैक है तो उसे प्रोटेक्ट करवाना मत भूलना, बिकॉज इन्वेंशन डिजर्व प्रोटेक्शन एंड क्रेडिट। एंड शेयर दिस विद समवन हु स्टिल यूजेस प्लास्टिक बैग्स इन द रेन।